बांग्लादेश में अक्सर बाढ़ आती हेलो, रहती आप है, लोग जिसकी देख वजह से सकते कई हैं बार खेती के इलाके कि पूरी किसान तरह लोग से डूब कितना जाते मेहनत हैं। लेकिन करता इसके है बाद और भी वहाँ देखिए के किसान बांग्लादेश हार में नहीं खेती मानते किस हैं और तरह का कुछ इस करता तरह है। से खेती करते हैं जिससे आप पूरी लोग दुनिया अगर हैरान हो जो जाती है। व्यक्ति असल में इसके लिए बांग्लादेश सबसे गए हैं, पहले ये जो बहुत व्यक्ति को सारी मालूम उपजाऊ है कि मिट्टी हाँ को खेती खरीदते किस हैं, फिर उसे टाइप का पानी होता पर है, किसी नाव की वो तरह कमेंट करके तैराते हुए बताएं। अपने खेत में ले जाते हैं, और फिर आप उसके लोग ऊपर कहाँ से सब्जियों वीडियो के देख रहे पौधे हैं ये लगा भी देते कमेंट हैं। करके भरपूर बताएं। मात्रा में पानी होने की वजह से और मिट्टी के उपजाऊ होने की वजह से फसल बहुत ही बढ़िया होती है। मतलब कि जहाँ पर खेती की उम्मीद नहीं होती है, वहाँ पर भी किसान किसी तरह से अपना काम चला ही लेता है।